राधे राधे सभी मेरे प्यारे भाइयों को। तो गाइस आज मैं गया जिम में। आज पंप देख सकते हो आप कितनी तगड़ी थी। तो गाइस मैं चल दिया जिम से घर के लिए। तो गाइस मैंने गेल में से खरीदे केला, जो कि 1 किलो केला खरीदने के बाद गाइस मैं पहुंचा घर। तो नहा धो के हो गए हम रेडी। तो मैं बैठा कंप्यूटर कोचिंग, जो कि टाइपिंग करने अपने घर पर ही। तो गाइस इधर ये ट्रैक्टर चालू नहीं हो रहा, पता नहीं क्या हो गया। फिर हमने बैक में स्वराज लगाया, उधर से खींचा तो इधर से भी नहीं चला। फिर हमने आगे से खींचा, जब जाके ट्रैक्टर आगे चालू हुआ, क्योंकि बैटरी चालू, उधर ट्रैक्टर भी ठुक गया गाइस बैक में से स्लब मार गया टायर। तो इधर कट्टा निकाला ये गेहूं का, जो कट्टर खोल दिया हमने इधर, और ट्रैक्टर खड़ा कर दिया बरामदे में अपने भीतर। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। थैंक यू गाइस, लव यू।